चलता एक्चुअल में मोबाइल का अर्थ होता है चलता फिरता कौन यंत्र, क्या बोलता है, कौन यंत्र बोलता है? क्या कितना लाजवाब अरे लग रहा है तेरी ना? कमाल का यार, देख रहा साइनिंग कितना कर रहा हो। शाम गुलाबी रात गुलाबी। नींद आ जाएगा। मेरा भाई से आ रहा है। कितना मस्त लग रहा है। फोटो फोटो लीजिए ना इसका। ये तो ऑटोमेटिक फोटो हो जाएगा। छुटिया तो हम यहाँ लूँगा, पीला ना, पीला कलर का दिख छुटिया रहा तो है। हम ले लेंगे कैच। वीडियो हो रहा है क्या? जी एकदम मस्त लग रहा है। उधर का आदमी साफ भी नहीं आ रहा है ना। जरूरत भी नहीं है, रात हो गया आते कहते हैं शाम रात नहीं हुआ है, लिंगन मेला घूमने की, शाम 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 हो गई है। लिंगन मेला घूमने की छुट्टी उठी जाए वहाँ से तो। उसको खास महंगा मोबाइल नहीं।